गाइस, मैं हूँ सुभाषिस और आपका फिर से स्वागत है यूट्यूब चैनल में। आज हम दिखाएंगे आपको टू पैरट पार्ट 2। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। धन्यवाद। तो गाइस देखिए, ये दोनों हमारा पैरट है। ये बहुत क्यूटी है। ये बहुत गुस्से होते हैं। देखिए देखिए, लड़का है और ये वाला लड़की है। कोई बोला इनमें से ये लड़का ही ये लड़की है और दोस्त भी नहीं होते ठीक से। गुस्सा भी बहुत करते हैं, डांटता भी बहुत है। और अच्छा, ये वाले ने मेरे को काट दिया था। ये वाला ये पूछ रहा है ना, ये वाला। गाइस, ये ऐसे काटेगा आपका 2 दिन तक आप खाओगे। ये बहुत क्यूटी पाई है और अच्छा से रहते भी हैं और बेले काट देते हैं। ये छोटे छोटे बर्ड्स हैं। ये मैंने पार्ट 1 में दिखाया था आपको। धन्यवाद। गाइस, ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक करना।